पेट नाश्ता करके व्यास विपाशा के किनारे जा पहुंचा। वह पत्थरों के बीच से गर्जना करती हुई बही चली जा रही है। पानी दिखे तो दिखे स्वेत फैन मानो धसता चला जाता है। कितना सारा पानी बहा जा रहा है। मुझे अपनी साबरमती याद आई। हिमाचल की इतनी सारी नदियों में एक इस व्यास को अपने यहाँ नहीं बहवाया जा सकता। इस गर्मी में ज्यों ज्यों बर्फ पिघलती है त्यों त्यों पानी बढ़ता जाता है। रास्ते में चलते चलते देखता हूँ कि दो रहे पर्वत श्रृंगों के बीच हिमाच्छादित श्वेत शिखर सुशोभित हो रहा है। हल्के हल्के बादल हैं। स्थानीय लोग टट्टू के साथ जा रहे हैं। पहाड़ में से झरने दौड़े चले आते हैं और विपाशा में मिल जाते हैं। पहले मुझे लगता था कि अनुपम प्राकृतिक शोभा के कारण ही कुल्लू को देवों की घाटी कहा जाता होगा, इसलिए कहते हैं, मुझे कोई आपत्ति नहीं है। चूंकि कुल्लू का यह क्षेत्र आर्य संस्कृति की उदय काल की भूमि है, हिंदू धर्म की सदियों पुरानी परंपराएं आज भी सुरक्षित हैं। Thus it reflects on the mind of a star-crossed traveler who has been intrigued all his life by a desire to explore beyond the boundaries, both of geography and of perception. Bholabhai Patel has traveled some 75 years of life now and has finally settled down in Ahmedabad, Gujarat. It was a journey that started in 1934 in the Soja village of Ahmedabad district. Son of a school teacher who was a farmer by family traditions, young Bholabhai never really got attached to the ancestral profession. He would rather love to imagine that his apparently inconspicuous village has a wavy river flowing by it or snowy mountains casting their cool shadows on it. It was a wanderlust that he started pampering deep inside his heart from that very young age. But life had other plans for him. He became a school teacher at an age of 18. He repented for not being able to chase his dreams and at the same time enjoyed teaching. Deep beneath, the wanderlust was growing. ये मेरा गांव है, मेरा घर है। एक गांव जहां से मैंने अपनी जीवन यात्रा शुरू की थी, जहां मेरा जन्म हुआ था, वही ये घर है। और यहां से बचपन बिता करके, यहाँ के स्कूल में पढ़ करके मैं मनुष्य हुआ, बड़ा हुआ। यहाँ इस मेरे गांव में एक जैसे भारत के हजारों गांव जैसा एक गांव है, जहाँ न कोई पर्वत है, जहाँ न कोई नदी है, न तो इसका कोई ऐतिहासिक महत्व है, लेकिन इसीलिए मेरे गांव के प्रति मेरा एक आदर है। लेकिन मैं सोचता हूँ कि मेरे गांव के पास एक नदी होती, एक पर्वत होता, एक जंगल होता तो कितना अच्छा होता। ये नहीं है, इसलिए मेरे मन में बाहर जाने की इच्छा बहुत प्रबल होती गई, बाहर भटकने की इच्छा प्रबल होती गई। मुझे लगा कि मैं गांव के बाहर चलूं, देश देखूं, दुनिया देखूं, और इस तरह से मन में संकल्प बंधे गए। दिस इंडोमिटेबल स्पिरिट एंड डिजायर फॉर ट्रैवलिंग हैज टेकन भोलाभाई टू प्लेसेस फार फार बियॉन्ड द इमेजिनेशन ऑफ द लिटिल बॉय ऑफ सोजा विलेज। The reflections are so very bright in his writings. It has always been difficult for Indian writers to resist the attraction of Bengal, one of the cradles of modern Indian literature, and Bholabhai was no exception to it. He spent a year at the Vishwabharati University in Shantiniketan as a fellow of contemporary Indian literature and learned Bangla. The result is a priceless collection of চুলতার কবেকার অন্ধকার বিদিশার নেশা মুখেতা শ্রাবস্তির কারুকার্য অতি দূর সমুদ্রের পর হাল ভেঙে যে নাবিক হারায়েছে দিশা The result is a priceless collection of translations of some of Bangla's greatest poets like Jivanananda Das Bholabhai has a scholarship
and the perception, not only as a translator, but as a reader, and primarily as a reader, because he can judge for himself that what kind of literature will be acceptable to his client readership. And he never forgets that the client readership is a miscellaneous one. So, we have found him translating from Bengali such classics as Gora by Rabindranath Tagore, a huge novel, and also poems by Jivanananda Das. Keshatena ati prachin andhakar vidishani nisha, mukhatenu shravastinu shilp ati dur samudrama tutata sukan. दिशा भूल्यो को नाविक जुए हरियाली भूमि कोई तेज टापू परे तेम तेने जोई हती अंधारामा पूछी रही आटला दिवस तमे क्या हतारे पंखीना माड़ाना जेवी आँखों ऊंची करी नाटोरनी वन लता से. गुजराती के प्रसिद्ध साहित्यकार भोलाभाई पटेल, उनका सबसे पहला परिचय अगर देना हो तो वो है आजन्म अध्यापक. कहते हैं अध्यापक बनाए नहीं जाते. मुझे लगता है कि भोलाभाई इस उक्ति पर बिल्कुल ठीक उतरते हैं. लगभग 60 साल उन्होंने अध्यापन किया और आज गुजरात में क्या, भारत में उनके छात्रों की लगभग पांचवी छठी पीढ़ी काम कर रही है. ये भोलाभाई पटेल शिक्षक स्कूल में रहे, उसके बाद कॉलेज और बाद में विश्वविद्यालय में उन्होंने प्रोफेसर पद पर कार्य किया. साहित्य के संस्कार, उनके छात्र साहित्य शब्द का मूल तत्व जानते हुए आलोचना के उन क्षेत्रों को छूते हैं जिनके साथ भोलाभाई का बहुत गहरा संबंध है. आस्वादक भोला भाई, आलोचक भोला भाई, अध्यापक भोला भाई, अनुवादक भोला भाई, उनकी कक्षाओं में हमने विश्व साहित्य का पान किया है. उनके साथ बैठकर शोध कार्य जब हम कर रहे थे तो उस समय उन्होंने साहित्य के एक एक दरवाजे हमारे लिए खोले हैं. समीक्षा और आस्वाद, इसमें क्या भेद है? उनके साथ ही हमने जाना कि समीक्षा पांडित्य नहीं है, समीक्षा एक रचनात्मक कार्य है. मैं अपने निजी अनुभव से कहूँगी कि उन्होंने मेरी साहित्य रुचि को एक शिल्पी जिस तरह से बनाता है, एक एक रेखा उकेरता है, वैसे उन्होंने उकेरी है. मैं आज गुजराती में उपन्यास लिखती हूँ, लेकिन जब मैं अपनी कक्षाओं में हिंदी पढ़ाती हूँ तो मेरे सामने एक आदर्श होता है और वो आदर्श है भोलाभाई पटेल. The traveler still travels, more on pen than on feet.
Indian literature would never want this journey to stop for herself and for generations to come.